चीखों की आवाज़ें आ रही थी ना, कब्रिस्तान में से गुजर रहा था, रात का टाइम था, तो मैंने ना दौड़ लगा दी, बाहर सड़क पे आया हूँ तो मेरा एक्सीडेंट हो गया। जिन्नात साया ये चीज़ें यहाँ पे होती हैं। हाँ जी होती हैं, लेकिन वो हमारा काम है कि वहाँ पे हम ठहरते नहीं हैं, क्योंकि जिस जगह का हमें पता हो ना कि यहाँ पे ऐसी चीज़ है, वहाँ से हम निकल जाते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मोहसिन जट। आप देख रहे हैं NA न्यूज़। आज एक खुसूसी प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ शहर लाहौर। आज मैं इस वक्त मौजूद हूँ मियानी कब्रिस्तान, जो कि चबुर्जी और कुर्तबा चौक के दरमियान में ये वाक़या है। इसका जो रकबा है 1100 कनाल पे मुश्तमिल है और 3 लाख से ज़्यादा यहाँ पर लोग मदफन हैं, लोगों की कब्रें हैं यहाँ पे। ये कब्रिस्तान पाकिस्तान है और ये जो मियानी कब्रिस्तान, जिनको मियानी साहब कहा जाता है, यहाँ पर 900 से ज़ायद अल्लाह औलिया इकराम की कब्रें मौजूद हैं। यहाँ पर आशिक़ सादक हज़रत मौलाना पीर ताहर अलाउद्दीन बंदगी रहमतुल्लाह अलैह सरकार का यहाँ पे मज़ार अक़दस है, जो कि पीर ताहर बंदगी कादरी के नाम से यहाँ पे मशहूर हैं। इसके अलावा आशिक़ सादक गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह का दरबार यहाँ पे मौजूद है। यहाँ पर मुख्तलिफ़ गोरकंद हैं जिनको एक हाता अलाट किया गया है, उनसे भी बात करेंगे और जो दरबार शरीफ है उन पे जो हाज़िरी भी देंगे और वहाँ की जो हिस्ट्री है वो भी आपको बताएंगे। यहाँ से 3 लाख से ज़्यादा यहाँ पे कब्रें हैं, 900 से ज़्यादा यहाँ पे अल्लाह औलिया इकराम के मज़ारात हैं। तो यहाँ पर लोग आते हैं। यहाँ पर एक स्पेशल सेल तैयार किया गया है, जो कि महकमे की तरफ से पर्ची अलॉट होती है और गोरकंद को वो पर्ची मिलती है, उसके नाम पर ये पर्ची होती है। उसके बाद कब्र कुशाई होती है, तो कब्र का सारा काम जिसके नाम पर्ची होती है वो करता है। अब यहाँ पर जो सफाई सुथराई का अमला वो अलग से है। यहाँ पे फूलों के स्टॉल हैं। यहाँ पर मज़ारात की खिदमत के लिए अलग से मेंबर यहाँ पे मौजूद हैं। गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह के दरबार अक़दस में मौजूद हूँ, जो कि मियानी कब्रिस्तान में मौजूद है। ये आशिक़ सादक सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सच्चे आशिक़ हैं, जिनकी बहुत बड़ा एक एज़ाज़ है। वो एज़ाज़ क्या है कि इन्होंने राजपाल जैसे गुस्ताख को वासिल जहन्नम किया और वासिल जहन्नम करने के बाद ये मुकाम पाया कि आज हर आशिक़, हर बंदा इनके मज़ार अक़दस पे फूल और चादर और दुआएं मांगता है। वो उसकी वजह क्या है कि इश्क जब भी मुकाम करता है, मुक़्तदी को इमाम करता है, उनको चाहने वाला ए नासिर हर सिकंदर सलाम करता है। गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह 4 दिसंबर 1908 पाकिस्तान का एक कूचा चाबक सोरा तालेमंद के घर पैदा हुए, जो कि मोहल्ले के जो मदरसे में इन्होंने अपनी इब्तिदाई तालीम हासिल की। आशिक़ रसूल आशिक़ मदीना गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह के जो वकील थे, वो वक़्त के बादशाह कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना थे। उन्होंने कहा था आप एक इनकार कर दें तो आपके एक इनकार से ये केस हम जीत सकते हैं, लेकिन आशिक़ सादक ने इनकार करने से मना कर दिया और ये इकरार किया कि राजपाल जहन्नमी को वासिल जहन्नम मैंने किया है। तो अल्लाह पाक ने उनको ये मुकाम दिया। आज लोग इनकी दरगाह पर फूल, कुरान पाक की तिलावत और चादर और सलाम पेश करने के लिए दूर दराज से आते हैं। मियानी कब्रिस्तान में 900 से ज़ायद अल्लाह के बड़े औलिया इकराम मौजूद हैं, जिनके मज़ारात यहाँ पे मौजूद हैं। उनमें से 400 साल पहले मुजद्दद अल-अफ़सानी रहमतुल्लाह अलैह सरकार ने हज़रत ताहर बंदगी कादरी को लाहौर में भेजा। यहाँ पर आए, इन्होंने एक दरगाह शरीफ लोगों को तालीम देने के लिए तैयार करवाई। और अगर मेरा कैमरामैन दिखाए तो साथ एक लंगर खाने का जो एहतमाम किया, जो कि लोगों के लिए लंगर खाने का जो एक एहतमाम किया ताकि लोग यहाँ से लंगर से मुस्तफ़ीज़ हों। और दरगाह शरीफ में लोग यहाँ पे दीनी तालीम हासिल करने के लिए सूफ़ी बुज़ुर्ग ताहर बंदगी कादरी के मज़ारात पर लोग यहाँ पर आते थे। तो आपको मज़ारात दिखाते हैं, चलिए मेरे साथ। नाज़रीन, ये हुजरा मुबारक ताहर बंदगी सरकार रहमतुल्लाह अलैह का है, जहाँ पर जनाब मियाँ हाफ़िज़ ज़हूरुद्दीन सैयद शाह सवार गिलानी, जनाब मियाँ नज़ीर मुहय्यद्दीन, जनाब पीर सैयद मुबारक अली शाह, जनाब सैयद शबीर हुसैन गिलानी, शहज़ादा नशीन बटियाला शरीफ, शहज़ादा नशीन आस्ताना आलिया, शहज़ादा नशीन बटियाला शरीफ, शहज़ादा नशीन आस्ताना आलिया और मुख्तलिफ़ आस्थानों के मुख्तलिफ़ खानकाहों के लोग यहाँ पर हुजरा मुबारक में इन्होंने यहाँ पर तशरीफ़ आवरी की थी। ये ताहर बंदगी रहमतुल्लाह अलैह कादरिया सिलसिला कादरिया के जो मशहूर पेशवा और बुज़ुर्ग हैं, उनका ये हुजरा मुबारक है। हज़रत शेख ताहिर बंदगी रहमतुल्लाह अलैह सरकार के मज़दार अक़दस के बाहर मैं मौजूद हूँ।
तो आप अंदर का सामान स्क्रीन पे देख सकते हैं कि कितनी खुशबू और कितनी मोहब्बत के साथ लोग यहाँ पे कुरान पाक की तिलावत कर रहे हैं। लोग यहाँ पर आते हैं, नमाज़ पढ़ते हैं, अल्लाह का ज़िक्र करते हैं और इनके जो खादमीन हैं जो दरबार शरीफ के, वो यहाँ पर बाअदब सर पे इस्लामी कैप डालकर, सिलसिला कादरिया की जो कैप है वो डालकर यहाँ पर एक काम करते हैं। यहाँ पे सूफ़ी तलीम का बाकायदगी से ख्याल रखा जाता है और यहाँ पर अल्लाह के वलियों की जो तालीमात है उस पर अमल किया जाता है, जो कि एक लंगर खाना मुस्तहक़ किया हुआ है, जो कि यहाँ पे एक लंगर खाना वक़फ़ किया हुआ है, जिसकी फ़ोटोज आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो अल्लाह के वलियों की जो बात होती है वो अल्लाह के पास नज़दीक तरीन होती है। निगाहें वली में वो तस्वीर देखी कि बदलती करोड़ों की तकदीर देखी। मियानी कब्रिस्तान के जो गोरकंद है, यहाँ पे 1200 कनाल पे मुश्तमिल जो मियानी कब्रिस्तान है, 3 लाख कब्रें हैं यहाँ पर मुसलमानों की। तो यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं मुख्तलिफ जो एक हाता मुकर्रर किया गया है इन लोगों के लिए, और मुकर्रर करदा हाते में एक गोरकंद होता है जिसको पर्ची अलाउड होती है महकमा की तरफ से। तो यहाँ पे जो गोरकंद मेरे साथ मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका भाईजान? मेरा नाम शाहनवाज है भाई। शाहनवाज भाई, आप यहाँ के गोरकंद हैं? हाँ जी, कौन से आते के? घोटू सही। गोटू साईं। तो आप रात में दिन में घूमते हैं, कोई खौफनाक आवाज़ें भी आती है इधर से? हाँ, कभी कभार होता है गुजरते हुए, लेकिन हम तवज्जो नहीं देते, हम गुजर जाते हैं। यहाँ पे पुरसरात जिन्नात वगैरह और ये वो चीज़ें कब्रिस्तानों में, ये कबल पाकिस्तान मियानी कब्रिस्तान है जो कि बहुत ही पुराना है। तो क्या जिन्नात साया ये चीज़ें यहाँ पे होती हैं? हाँ जी, होती हैं, लेकिन वो हमारा काम है कि वहाँ पे हम ठहरते नहीं हैं, क्योंकि जिस जगह का हमें पता हो ना कि यहाँ पे ऐसी चीज़ है, वहाँ से हम निकल जाते हैं। कब्र कुशाई करते वक्त कभी आपको मुर्दे की हड्डी वगैरह और खोपड़ी वगैरह कुछ चीज़ें नज़र आई हों? हाँ, अक्सर खुदाई करते हुए निकल आती है हड्डी, लेकिन वो हम ना वहीं पे फिर उसको दफना देते हैं। एक कब्र को कितनी बार ये तैयार करते हैं? एक कब्र को एक दफ़ा ही करते हैं। अगर वो कितने साल बाद दोबारा उसकी पर्ची मिल जाती है? एक जगह पर एक ही कब्र होती है, दोबारा नहीं होती। अच्छा, तो कभी कोई ऐसा वाक़या हुआ हो कि आपको चोट वगैरह ये कैसे लगी है, तो ये कब्रिस्तान में से भागते हुए कोई ऐसा वाक़या हुआ था? हाँ, बस वो मुझे ना चीखों की आवाज़ें आ रही थी, मैं ना कब्रिस्तान में से गुज़र रहा था, रात का टाइम था, तो मैंने ना दौड़ लगा दी, बाहर सड़क पे आया हूँ तो मेरा एक्सीडेंट हो गया। नाज़रीन, इनका कहना है कि इनकी जो वीडियो फुटेज आप देख सकते हैं कि ये कब्र रात के 1:30 बजे जा रहे थे, कब्रिस्तान के अंदर ही थे। तो इनका काम ही यही है, कब्रिस्तान के गोरकंद है। तो जब इन्होंने देखा कि कब्र में से शोले निकल रहे हैं, तो इन्हों को चीखों की पुकार सुनाई दी है, पुरसरात चीखों की। तो ये जब भागे हैं तो रास्ते में इनका एक्सीडेंट हुआ है। तो अब ये बेचारा मजबूर हो गई, तो यहाँ बैठ चुका है। अगर कोई मुखैर हज़रात, कोई दोस्त इनकी मदद करना चाहे, मियानी कब्रिस्तान में आके इसकी मदद कर सकता है। भाई, कौन सी जगह पे आके आपको मैं हेल्प कर सकता हूँ आपकी? सर, मैं बैठा हूँ मियानी साहब कब्रिस्तान ईदगाह के नज़दीक। क्या नाम है आपका, बता दें ज़रा लोगों से। शाहनवाज। शाहनवाज आपकी हेल्प का मुंतज़र है। प्रोग्राम मियानी कब्रिस्तान जो कि शहर लाहौर का एक प्रोग्राम मुंसलिक था, जहाँ पर हमने गाज़ी इल्मुद्दीन शहीद रहमतुल्लाह अलैह दरबार से लेकर पीर ताहिर बंदगी कादरी रहमतुल्लाह अलैह सरकार के दरबार अक़दस में हाज़िरी दी। उसके बाद हमने गोरकंद की बातें सुनी और उसके बाद हमने आपको बताया कि इसका रकबा कितना है। इसकी मुकम्मल जो डॉक्यूमेंट्री है वो यहाँ तक एहतमाम पजीर होती है। अपने मेज़बान मोहसिन जट को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान।